क्या आपने कभी सोचा है कि जमाई सिर्फ नींद की वजह से ही क्यों आती है? मजे की बात यह है कि जमाई लेना सिर्फ सोना नहीं बल्कि दिमाग को ठंडा करने का तरीका है। जब हमारा दिमाग ज्यादा गर्म हो जाता है तो वो ठीक से काम नहीं करता और जमाई लेने से हम ठंडी हवा अंदर लेते हैं जो दिमाग को रिफ्रेश करती है। जैसे मोबाइल गर्म हो जाए तो हम पंखे के नीचे रख देते हैं, वैसे ही हमारा जिस्म जमाई के जरिए खुद को ठंडा करता है। और सबसे मजे की बात, जमाई लेना इंतहाई कंटीज है। अगर आपने ये वीडियो देखते हुए जमाई ली है तो आपका दिमाग बहुत नॉर्मल है। दोस्तों को टैग करें जो हर 2 मिनट बाद जमाई लेते हैं और मजीद अजीब और दिलचस्प मालूमात के लिए फॉलो करना मत भूलें।